पैठण तीर्थ क्षेत्र आहे सर या पे एकनाथ महाराज का जन्मगाव ही माहिती ह्या पैठणची पैठणसारखं महत्व लवकर कुठं दिसणार नाही पैठण येथीलचं क्षेत्र आहे सर अच्छा। यहाँ पे एक नाथ महाराज का जन्म गाँव okay. पैटन यहाँ पे भगवान आ आ श्री कृष्ण श्रीखंड बोल के भगवान नाथ नाथ एक नाथ महाराज के पास पानी पानी भरा अच्छा और उनको दुष्टांत दिया नाथ महाराज को सपने में ये बोला कि वो नाथ महाराज को सपना पड़ा और उसमें वो नाथ महाराज को तो समझ गया कि भगवान श्री कृष्ण भगवान अपने पास पानी भर रहे अच्छा तो एक नाथ भगवान कुछ खाए नहीं कुछ भी नहीं और बैठ गए बोले मेरे को दुष्टांत दो तुम श्री कृष्ण भगवान है अच्छा। नहीं बोले मैं तो यहाँ पे नौकर बन के काम कर रहा या मैं नौकर है नहीं नहीं नाथ महाराज ने बोले नहीं तो नाथ महाराज ने कुछ भी खाए नहीं और वहाँ पे एक तीर्थ क्षेत्र खाम है वहाँ पे श्री कृष्ण भगवान प्रकट हो गए अच्छा। और वहाँ पे उनको प्रकट हो गए दर्शन दिए और यहाँ पे देखने जैसा गार्डन है गार्डन भी बहुत अच्छा है और डैम भी बहुत अच्छा है ज्ञानेश्वर महाराज जी का नाम लिखा था गार्डन पे वही गार्डन वही नहीं वही गार्डन है ज्ञानेश्वर उद्यान और पैटन या तीर्थ प्रसिद्ध है और वो पर्यटन की साड़ी बोलते वो यहीं की है क्या हाँ पैटन ही साड़ी अच्छा यहाँ पे पहले नंबर एक साड़ी है पैटन और दक्षिण काशी है बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका भी धन्यवाद आपने इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी ऐसे जितने लोगों तक पहुँचेंगे उन्हें भी यहाँ के बारे में पता लगेगा और वो लोग यहाँ तक आएंगे ये तो तकदीर की बात है आप मिल गए ये ये और हो गया ये। <laughs> आज मैं आपको महाराष्ट्र राज्य के छत्रपति संभाजी नगर से मात्र 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित पैठन शहर जहां संत एकनाथ महाराज का जन्म और वहीं उनका देहांत भी हुआ था वहां लेके आया हूं। उनके समाधि स्थल पर संत एकनाथ महाराज का जन्म 1533 में हुआ वे एक प्रसिद्ध वारकरी संत दार्शनिक और कवि थे जो भगवान कृष्ण के भक्त थे उन्हें ज्ञानेश्वर और नामदेव जी के आध्यात्मिक उत्तराधिकारी के रूप में माना जाता है एकनाथ महाराज जी के माता पिता का निधन बचपन में ही हो गया था और उनका पालन पोषण उनके दादा दादी ने किया था ज्ञानेश्वर महाराजा गड़ाला मुड़ी नाथ महाराजांना जाऊन काढली आणि नाथ महाराजाचं हे पैठण गाव आहे ह्या गावामध्ये गाढवाला पाणी पाजलं गाढवा म्हणजे नाथ महाराजाला देव दिसले आणि ह्याच ठिकाणी नाग घाटावर ज्ञानेश्वर महाराजांना रेडा बोलायला लावला ज्ञानेश्वर महाराजांना रेडा बोलायला लावला आणि काशीची गंगा काशीची गंगा नाथ महाराजांना पाणी आणून सनी पाणी आणून सनी भागीरथी होती ती गंगा झाली भागीरथी गंगा असं नाव ह्या नदीला सुरू झालं आता नाथ महाराजांना पाणी आणल्यापासून अजूनही शेष्ठी शेष्ठीच्या दिवशी सहा वाजता गावातल्या मंदिरा मंदिरामध्ये राधन भरतो तर रान्हाला उकळे आल्यावर गल्लीत पाणी जातं हे नाथ महाराजाचं महत्त्व एक मुलगा या ठिकाणी येऊन सनी पूर्णाच्या पोळीसाठी रुसत होता त्याला रोज पूर्णाची पोळी इथं द्यायची खायला नाथ महाराजाचं नाथ भागवत संपत संपत आलं राहिलेलं भागवत भागवत त्या गौवाना त्या वळ्या दुरुस्त केल्या समाजान त्या लिहून दाखिल्या ही माहिती ह्या पैठणची पैठणसारखं महत्त्व लवकर कुठं दिसणार नाही रामकृष्ण हरी It's yeah,